गरबा से लगा दो गरबा के लोग गरबा से जोर डांस करवा दो चेहरे पे आए तेरी नहीं यो लगा तीन ताली गरबा खतरनाक हां तीन ताली तो बेस ताली अरे वो ट्रेन वाणी में आज तो बेस आली आणि 3 ताली कडी खेलो काय टोपला पड़ी जाने को सोची बहुत थोड़ा बैठी है लाड़ी में खाना एक से घर में छेके तीन ताली इससे कर लिया था मजा भी था आई वाले यार तुझे अब तब और तक खिला लाल लाल चू एमने गुजराती नहीं आती हम करके हां राजेश जी के एमने एम ए आपरा एमने एम आपरा आटा गेम में बोलो એમને અડે અંદર આગમો બતાડો અને કઈ ખબર હે ને બોમ્બે મને ખબર હે બોમ્બે ની એમ તો એમ નહીં હે એમ નહીં હે સારી ये एम આવે જો એમ કરે પછી એમ કરે પછી એમ કરે પછી એમ કરે એમ પછી हां તમારા સામે અમાર ઘર में आई लागो हटे जा ये पाला कर दे दे कौन बोलो ना આપણે ये કરવા अच्छा है ये मारवाला करवा दो ये ना अभी जैसी ए अभी जैसी के राउंड राउंड वाला करवा है गेम ए घूमने की रात है चुपले कौन हमारा मोबाइल में ये अमन नहीं ओने नहीं आ तब ये जोर के मार मत और सिंह दे ले ये ले ये अच्छा मैं डांडिया खेलते दीजिए पहले डांडिया खेलते थे ना हां मत लाग एक मत आती भी नहीं दे बड़े एमने घूमने है उल्टा वैसे ये को आपने जमीन है अच्छा ये हम आता में सिंगल सिंगल आ एमने डाले पूरे मुख लड़े के एमने पता है कौन से हां पता वो भी बे हाथ के ताले में पता है कि पता है एम अटे ये फरता थी कि एम में वन पता नहीं आड़े उल्टो मैं आप में ना पालस तो मैं हाथ तो लेके ना टाइम पड़ो के नहीं करता चल हां और तो कोई मोर जा नहीं हो ले है पास पूरे पूरे में खेला है खोल दे सॉरी ए आपड़ा पे ए पंखो आ रहा है लो बोले गेर काट दे दिन ले गेर ले आपड़ा तो घर वाले बोलता है हां भाई इसका विवेक को बिल्ले और कपिल ने बोले 1 महीना ए पंखो ए आम्ही आपड़ा दिवस मस्त आम्ही ज्याची केला ते दिन केला મને યાદ समय आपड़ा दिवस समय यो अरे भाई हेलो हालो रे हालो ಏನ್ ರೋಡ ಏ अच्छा ना अरे हम गटर पर गाने लगा रहे थे गरबा गटर पर लगा हम गटर पर लगा एमने गरबा પેલા શાંતિ એ પેલા વાત કરતો ને એમ નહીં એમ